आखिर वी के आकार में ही क्यों उड़ते हैं पक्षी, जानिए क्या है वजह। सर, आपने देखा होगा कि जो प्रवासी पक्षी आते हैं वह हमेशा अवधि के आकार में ही उड़ते हैं। जब देश में रहते हैं तो वी की आकृति बना लेते हैं। आखिर ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे का एक बहुत ही बड़ा वैज्ञानिक कारण है। आपने कभी पानी वाला जहाज देखा होगा, जब जहाज आगे जाता है तो उसके ठीक पीछे वाला पानी नीचे दब जाता है और बगल वाला पानी ऊपर को उछलता है। लगभग ऐसी ही स्थिति तब होती है जब कोई पक्षी या हवाई जहाज हवा में आगे जाता है। फर्क सिर्फ इतना होता है कि यहाँ पानी ना होकर हवा होती है। जैसे ही पक्षी आगे जाता है उसके ठीक पीछे की हवा नीचे की ओर जाती है और उसकी बगल वाली हवा ऊपर को उठती है। ये बगल से उठती हवा किसी और पक्षी के लिए ईंधन का काम करती है। यदि पीछे वाला पक्षी साइड में ना उड़कर ठीक पीछे कतार बनाकर उड़े तो हवा उसको नीचे की ओर धकेल देगी। इस प्रकार ऊपर बने रहने के लिए उसे ज्यादा ऊर्जा खर्च करनी पड़ेगी और वो जल्दी ही थक जाएगा। लेकिन इसके ठीक विपरीत बगल वाली हवा उसको ऊपर बनाए रखने में मदद करेगी। इसी ऊपर उठती हवा के लालच में पीछे वाला पक्षी साइड में उड़ता है। जहाँ की हवा नीचे जा रही है इसे डाउन वॉश कहते हैं और ऊपर जाने वाली हवा को अपवॉश कहते हैं। इसी कारण से हमेशा प्रवासी पक्षी जिनको बहुत ही लंबा रास्ता तय करना होता है